एक छोटे से प्यारे शहर में एक नन्ही सी लड़की रहती थी। उसका नाम था गुड़िया। गुड़िया की बड़ी बड़ी आंखें थीं और जब वह मुस्कुराती थी तो लगता था जैसे फूल खिल गए हों। गुड़िया को अपनी मम्मी बहुत प्यारी लगती थी। मम्मी जो भी कहती गुड़िया ध्यान से सुनती और समझने की कोशिश करती। सुबह की शुरुआत, हर सुबह सूरज की किरण खिड़की से झांकती और गुड़िया उठ जाती। मम्मी कहती, गुड़िया पहले अपना बिस्तर ठीक करो। गुड़िया तुरंत बिस्तर समेटती, तकिया सीधा रखती और मुस्कुराकर बोलती, देखो मम्मी, हो गया। मम्मी प्यार से उसके सिर पर हाथ फेरती। खाने की अच्छी आदत, नाश्ते का समय आता। गुड़िया को कभी कभी जल्दी होती थी, लेकिन मम्मी हमेशा कहती, खाने से पहले हाथ धोना ज़रूरी है। गुड़िया साबुन से अच्छे से हाथ धोती और फिर बैठकर आराम से खाना खाती। वह खाना बर्बाद नहीं करती थी। पढ़ाई और खेल का संतुलन। दोपहर को गुड़िया बाहर खेलने जाना चाहती थी। वह गेंद उठाकर दरवाजे तक पहुंच गई। मम्मी बोली, पहले होमवर्क फिर खेल। गुड़िया थोड़ी देर रुकी, फिर मुस्कुराकर बोली, ठीक है मम्मी। वह मेज़ पर बैठी रंगीन पेंसिल से अपना काम पूरा किया। काम खत्म होते ही वह खुशी से ताली बजाने लगी। खेलने की मस्ती। अब गुड़िया बाहर खेलने गई। वह दोस्तों के साथ दौड़ी, हंसी और सबके साथ प्यार से खेली। किसी से झगड़ा नहीं किया। अगर कोई गिर जाता तो गुड़िया उसे उठाने में मदद करती। जिम्मेदारी सीखना। शाम को मम्मी ने कहा, गुड़िया अब खिलौने समेट लो। गुड़िया ने सारे खिलौने टोकरी में रख दिए। कमरा फिर से साफ सुथरा हो गया। मम्मी बहुत खुश हुई। सोने से पहले की बात है। रात को गुड़िया मम्मी के पास बैठी। मम्मी ने उसे एक छोटी सी कहानी सुनाई। गुड़िया ने पूछा, मम्मी आप हमेशा खुश क्यों रहती हो? मम्मी मुस्कुराई और बोली, क्योंकि मेरी गुड़िया मेरी हर बात मानती है। प्यारा सा अंत। गुड़िया ने मम्मी को कसकर गले लगाया। वह समझ गई कि अच्छी आदतें हमें सबका प्यारा बनाती हैं। उस रात गुड़िया चैन से सो गई और मम्मी ने सोचा, मेरी गुड़िया सच में सबसे प्यारी है। Jumping shadows, tick-tock sound, funny echoes all around. Up we go and down we slide, joy is on a playful ride. Spin, spin, laugh out loud, soft, soft beat in every cloud. No right road, no wrong turn, just enjoy and let it burn. Doody-doody-dum, doody-doody-dee, happy vibes for you and me. And new, hey hey ho ho ha la la la, boom ba ba, doody doody dum, doody doody dee, keep on moving endlessly. Ooh la la la, easy breeze, go sha la la, close your eyes, feel the tone, every beat feels like home. Dum dum dum, heart goes thumb thumb thumb, soft and light, calm and true. Music smiles back at you. Ready, steady, here we go. Feel the rhythm start to glow. Left and right and clap once more. Fun is knocking at the door. Ha ha, hey hey.
you and me. Do-de-do-de-dum, do-de-do-de-do. Every frame feels fresh and new. Hey, hey, ho, ho, ha, la, la, la. Boom, ba, ba. Do-de-do-de-dum, do-de-do-de-dee. Keep on moving endlessly. Do-de-do-de-dum, do-de-do-de-dum. एक छोटे से गांव में टिम्मी नाम का एक नन्हा बच्चा रहता था। उसे अकेलापन पसंद नहीं था, लेकिन उसके पास खेलने के लिए कोई दोस्त भी नहीं था। एक दिन जंगल के पास खेलते हुए टिम्मी को झाड़ियों के पीछे से एक अजीब सी आवाज सुनाई दी। जब उसने धीरे से झांककर देखा तो उसकी आंखें हैरानी से भर गईं। वहाँ एक छोटा सा डायनासोर खड़ा था। वो डरावना नहीं था, बल्कि बिल्कुल मासूम और थोड़ा सा डरा हुआ था। टिम्मी मुस्कुराया और बोला, डरो मत, मैं तुम्हारा दोस्त बन सकता हूँ। डायनासोर की आंखों में चमक आ गई। उस दिन से दोनों हर दिन साथ खेलने लगे, कभी नदी किनारे, कभी पहाड़ियों पर, कभी तारों के नीचे। जब टिम्मी उदास होता, डायनासोर उसे हंसाता, और जब डायनासोर डरता, टिम्मी उसका हाथ पकड़ लेता। लेकिन एक दिन गांव वालों को डायनासोर के बारे में पता चल गया। टिम्मी डर गया कि कहीं उसका दोस्त उससे छिन न जाए। तभी डायनासोर ने धीरे से टिम्मी को गले लगाया, जैसे कहना चाहता हो, सच्ची दोस्ती कभी अलग नहीं होती। अगली सुबह डायनासोर जंगल में वापस चला गया, लेकिन जाते जाते उसने एक बात सिखा दी, दोस्ती आकार या रूप नहीं देखती, वो सिर्फ दिल से दिल का रिश्ता होती है। टिम्मी आज भी मुस्कुराता है, क्योंकि उसे पता है कहीं ना कहीं उसका डायनासोर दोस्त अब भी उसका इंतजार कर रहा है।